एक मासूम छोटा बच्चा 3 दिन से रो रहा है। उसकी माँ गई थी उसके लिए चारा लेने, 3 दिन हो गए वापस नहीं आई। बच्चा देखो कैसे बिलख बिलख के रो रहा है, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, मेरी माँ गंवाच गई है, मेरी माँ वापस ला दो। 3 दिन से नहीं मिलने में भूख के मारे मरा जा रहा हूँ। मेरे पापा भी नहीं है, मेरे पापा पहले ख़त्म हो गए थे। मेरी माँ को कुछ हो गया, मैं कहाँ जाऊँगा, मुझे बचाओ, कोई मुझे सहारा दो, कोई मुझे सहारा देने वाला नहीं है। गरीब बच्चा, मासूम सा।